अस्सलाम वालेकुम। आज हम आप लोगों को दिखाएंगे कि मोटर बाइक जो है ना सिलेंसर उसकी उस नई वाशल उसके अंदर रखनी कैसे रखते हैं हम आपको पहले दिखाते हैं। अच्छा ठीक है, अब इसको कैसे ठीक करते हैं आज हम आपको दिखाते हैं। तो चले शुरू करते हैं। पहले हम इसको 14 के पाने के साथ ये वाला जो नट है ना इसको लूज़ करेंगे। जब ये लूज़ हो जाएगा उसके बाद जो है ना इनको खोलेंगे 10 के पाने के साथ खोल के। ये वाली वाशल है, इसको आपने ऐसे नीचे करना है और इसके अंदर आपने रखनी है। तो मोटरसाइकिल गर्म है, इस वजह से मसला हो रहा है। ये देखिए, ठीक है। इसके बाद आपने ये 10 वाले नाट बोल्ट लगाने हैं। उसके बाद इसको आपने अच्छी तरह टाइट करना है इसको। ये 17 चाबी पाना इस साइड से आपने लगाना है इस नट को। उसके बाद आपने टाइट करना है। ये देखें, अब इसकी आवाज़